मैं पैसेंजर पिजन हूं। इंसान के ज्यादा शिकर ने मुझे पूरी दुनिया से मिटा दिया। मैं सेबर टूथ टाइगर हूं। ज्यादा शिकर और बदलते मौसम ने मेरी पूरी नस्ल खत्म कर दी। मैं डायनासोर हूँ। 65 मिलियन साल पहले एक बड़े एस्टेरॉइड के गिरने और क्लाइमेट चेंज की वजह से हम लुप्त हो गए। मैं वुली मैमथ हूँ।